यह है मेरा Realme का 4 साल पुराना फोन। इसमें साउंड इतना कम है कि भाई जब मैं फुल साउंड दे के कोई वीडियो प्ले करता हूँ ना तो बिल्कुल भी मजा नहीं आता है, क्योंकि मेरे फोन की जो स्पीकर की आवाज है वो धीरे धीरे बहुत ही कम हो गई है। और कई वीडियो तो ऐसे होते हैं जिसमें साउंड ही कम होता है, तो भाई उस वीडियो को मैं प्ले ही नहीं करता, क्योंकि कान के पास लाकर तब मुझे उस वीडियो में जो साउंड होता है वो सुनना पड़ता है। मैंने सोचा था कि मेरे फोन का जो स्पीकर है वो डैमेज हो चुका है, इसलिए साउंड नहीं आ रही है और मैं इसे चेंज करने ही वाला था। लेकिन फिर मैंने एक ऐसा ट्रिक यूज किया जिससे मेरे फोन की जो आवाज है ना वो 2 गुना इंक्रीज हो गया है। शायद आपको मेरी बातों पर विश्वास नहीं होगा, लेकिन अगर आपके फोन की स्पीकर की आवाज काफी कम है ना तो भाई इस वीडियो को पूरा देखना, क्योंकि मैं आपको जो ट्रिक बता रहा हूं ये मैंने खुद अपने फोन के अंदर यूज किया है एंड ये 100% रियल है, 100% वर्क करता है। आपको कहीं जाने की भी जरूरत नहीं है, घर पर ही आप सिर्फ 2-3 सेटिंग करके अपने फोन की जो स्पीकर की आवाज है वो बढ़ा सकते हैं। और हाँ, मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं कि अगर आपके फोन में स्पीकर की आवाज कम होने के साथ साथ ये प्रॉब्लम भी है कि अगर आपको किसी का कॉल आता है, आप उससे बातें करते हो तो उसकी जो आवाज है वो आपको कम सुनाई देता है। आपके फोन की जो कॉल स्पीकर है उसकी आवाज भी अगर कम हो गई है तो इस ट्रिक का यूज करके आप उसे भी ठीक कर सकते हैं। तो ज्यादा बातें यहां पर नहीं करेंगे, बस आप इस वीडियो को पूरा देखना। अगर आपने लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दो वीडियो को, चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन को सेट कर लेना। चलिए दोस्तों, आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको अपने फोन की जो नॉर्मल साउंड है जो कि बहुत ही कम है वो सुना देता हूं, फिर मैं आपको इसी वीडियो के अंदर वो सब सेटिंग्स को करने के बाद मेरे फोन की स्पीकर की आवाज कितना ज्यादा बढ़ जाता है वो आप खुद आगे देख लेना, ठीक है। तो यहां पर मैं YouTube को ओपन करता हूं एंड कोई एक सॉन्ग प्ले कर लेता हूं। आप यहां पर देख सकते हैं मैंने इस सॉन्ग को प्ले किया है और थोड़ा सा साउंड मैं यहां पर इंक्रीज करूंगा। आप यहां पर देख सकते हैं इतना साउंड मैंने यहां पर इंक्रीज किया, ये चीज आप ध्यान में रखना, ठीक है। तो आपने देख लिया कि बिफोर सेटिंग्स मेरे फोन की जो साउंड है वो कितना कम है। अब चलिए मैं आपको वो सब सेटिंग्स बता देता हूँ जिससे मेरे फोन की जो आवाज है वो काफी ज्यादा बढ़ गया है। मैं बस यहाँ पर आपको वही सब सेटिंग्स बताऊंगा जो मैं अपने फोन के अंदर किया हूँ एंड मैं अभी तक उसे जो है यूज कर रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको अपने फोन की जो प्ले स्टोर है इसे आपको ओपन करना है एंड यहाँ से आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा। तो यहाँ पर आप प्ले स्टोर को ओपन करके सर्च करेंगे वॉल्यूम बूस्टर। जैसे ही आप सर्च करेंगे तो उसके बाद आपके सामने काफी सारे जो एप्लीकेशंस होंगे वो आ जाएंगे, आप यहां पर देख सकते हैं। अब यहां पर आपको एक ऐप डाउनलोड करना होगा, उसका लिंक मैं इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा ताकि आपको ये जो ऐप है डाउनलोड करने में कोई भी प्रॉब्लम ना आए, ठीक है। यहां पर आप देख सकते हैं काफी सारे ऐप्स है, तो इस ऐप को डाउनलोड करना है आपको अपने फोन में। इसका जो लिंक है वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। अब यहां पर इसे ओपन करेंगे। फर्स्ट टाइम अगर आप इस ऐप को ओपन करेंगे ना तो भाई ये आपको एक वार्निंग देगा। क्यों? क्योंकि इस ऐप से आप अपने फोन की जो स्पीकर की आवाज है ना वो काफी ज्यादा इंक्रीज कर सकते हो। अब अगर आप मस्ती मस्ती में अपने फोन के साउंड को बहुत ज्यादा इंक्रीज कर लेते हो तो हो सकता है आपके फोन की जो स्पीकर है ना वो हमेशा हमेशा के लिए डैमेज हो जाए, फिर आपको अपने फोन का जो स्पीकर है वो चेंज करना पड़े। तो इसलिए ये जो ऐप है आपको पहले ही बता देता है कि आप उन्हीं सब सेटिंग्स को यूज करना जो कि आपके फोन के लिए एक्सेप्टेबल हो। अब ये कैसे पता चलेगा कि आपके फोन के लिए कौन सा सेटिंग बेस्ट रहेगा? तो डोंट वरी, यहां पर मैं आपको बताऊंगा जो सेटिंग्स मैं यूज कर रहा हूं वही मैं आपको बताऊंगा। तो एप्लीकेशन जैसे ही आपके फोन में ओपन होता है तो कुछ इस तरीके से इसका यूजर इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। वीडियो को गौर से देखना, यहां पर जो जो सेटिंग्स मैं करने के लिए कहूं वही सब आप कर लेना। तो आपको यहां पर 3 डॉट देखने को मिलेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद यहां पर आपको सेटिंग्स का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों इस ऐप में आपको 2-4 एड्स देखने को मिल सकता है, क्योंकि ये ऐप जो है फ्री टू यूज है, तो 2-4 एड्स आपको यहां पर देखने को मिल सकते हैं जो आप मैनेज कर लेना। उसके बाद दोस्तों यहां पर आपके सामने बहुत सारे जो है ऑप्शंस आ जाएंगे। सबसे पहला सेटिंग यहां पर आपको करना है मैक्सिमम अलाउड बूस्ट सेट टू 60%। इस ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो फिर से आपको एक ऐड देखने को मिलेगा। मैंने आपको पहले ही कहा था कि फ्री का एप्लीकेशन है तो 2-4 एड्स देखने को मिल सकता है। अब यहां पर आप ध्यान देना, आपको यहां पर 90% ये जो है ना ये आपको सेट करना है इस तरीके से। 90% को सेट करने के बाद आपको सेकंड सेटिंग यहां पर करना है शो वॉल्यूम कंट्रोल। इस पर आप क्लिक करेंगे तो ये आपके नोटिफिकेशन पैनल पर एक ऑप्शन आ जाएगा जहां पर आप साउंड को जो है कम ज्यादा भी कर सकते हैं। तो इस ऑप्शन को आप इनेबल कर लेना, यह आपके लिए बेस्ट रहेगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहां पर आपको तीसरा सेटिंग करना है कंपैटिबिलिटी मोड। आप यहां पर देख सकते हैं, इसे आपको ऑन कर देना है। उसके बाद यहां पर आपको चौथा सेटिंग करना
करना है स्टार्ट ऑन डिवाइस रिबूट। अगर आप इस सेटिंग को ऑन कर देते हैं तो आपका डिवाइस अगर कभी रिबूट भी हो जाता है, ये ऐप ऑटोमेटिकली आपके फोन में वर्क करना स्टार्ट कर देगा। तो ये सब सेटिंग्स आपको कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहां पर अदर सेटिंग्स भी है जो कि आपको ना करने से भी कोई प्रॉब्लम ना आएगा, ठीक है। तो ये सब सेटिंग्स आप कर लेना। उसके बाद दोस्तों यहां से आपको बैक आना है। अब यहां पर आपको फिर से एक ऐड देखने को मिलेगा, आप देख सकते हो। तो भाई एड्स से परेशान मत होना, 2-3 बार आपको एड्स देखने को मिलेंगे, बस एक बार तो आपको सेटिंग ही करना है। अब यहां पर आप ऐड को कट करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहां पर बूस्ट का जो ऑप्शन है ना, इसे आपको यहां पर इंक्रीज करना है। यहां पर आपको इसे इंक्रीज करके 30% पर कर देना है। अगर आपके फोन की स्पीकर की आवाज काफी ज्यादा बढ़ जाती है तो आप इसे कम कर देना, क्योंकि हो सकता है कि आपके फोन की जो स्पीकर की आवाज है वो खराब भी हो सकता है अगर ज्यादा इंक्रीज हो जाता है। तो यहां पर आप रेकमेंड करता हूं मैं आपको कि 30% आप यहां पर इसे जो है बूस्ट कर देना। बस इतना सेटिंग करने के बाद दोस्तों यहां से आपको बैक आ जाना है, यानी कि इस ऐप में आपको और कोई सेटिंग नहीं करना है। अब मैंने तो ये सब सेटिंग्स कर लिया है। चलिए अब एक बार मैं आपको अपने फोन की जो आवाज है, जो वॉल्यूम है, वो टेस्ट करके दिखा देता हूं कि मेरे फोन का जो साउंड है वो इंक्रीज हुआ है या फिर नहीं। तो अगेन मैं अपने फोन के अंदर यूट्यूब को ओपन करूंगा एंड वही सॉन्ग आप यहां पर देख सकते हैं। एंड जो साउंड है ना वो भी वही है, आप यहां पर देख लो। आप यहां पर देख सकते हो मैंने ज्यादा इंक्रीज नहीं किया है, वही साउंड है। अब चलिए यहां पर मैं इस सॉन्ग को फिर से प्ले कर लेता हूं। तो भाई देख लिया आपने कि मेरे फोन की जो आवाज है वो कितना ज्यादा बढ़ गया है। अब यहां पर मैं आपको एक बात कहना चाहूंगा कि भाई इस एप्लीकेशन को आप यूज कर रहे हो ना, तो इसमें आप ज्यादा साउंड को इंक्रीज मत करना। अगर आपके फोन की जो स्पीकर की आवाज है वो ज्यादा हो गया है तो आप एक काम करना, इसे आप 20% या फिर 25% इस तरीके से रख सकते हो। बस इतना ही करना, ज्यादा आप इंक्रीज करोगे तो आपके फोन की स्पीकर की जो आवाज है वो खराब हो सकता है और इससे आपको प्रॉब्लम्स भी हो सकती है। तो 100% रियल ऐप है। अगर आपके फोन में साउंड का प्रॉब्लम है तो इस ऐप से आप ठीक कर सकते हैं उसे। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल जरूर से रखिएगा।